अल्लाह इज्जत दे तो कोई जलील नहीं कर सकता, पक्की बात है। करने दे हसद वालों को जितना वो आपसे हसद करते हैं, आप करने दे। लोग कहते हैं फलाना मुझसे बड़ा जलता है, तो मैंने कहा वो तो फायदा कर रहा है आपका। फिर मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुर्शद ने उन्हें दुआ दी थी कि मेरे अली मेरा दिल करता है लोग तुझसे ज्यादा हसद करें। तो कहने लगे हज़रत साहब ये क्या दुआ हुई? तो आप फरमाने लगे नेमतें ज्यादा होंगी तो लोग ज्यादा जलेंगे ना, तो मेरा दिल करता है लोग तुझसे हसद